गत 24 घंटा राज्य में अनेक स्थान में हल्का मध्यम धरणर वर्षा रेकर्ड होगा सहित 5टी स्थान में प्रबल वर्षा रेकर्ड कर सर्वाधिक आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना तेज वर्तमान जहाँ सूचना मिली आसंता काली प्रबल अतिरिक्त मात्रा वर्षार को संभावना रखी आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा रे 5टी जिला रेड वार्निंग जारी कर तेबे आसंता काली ओडिशा रे 5टी जिले में रेड वार्निंग जारी होता बेले यह नहीं मनोरमा महांते कौन कहते चलते जानिबा। गत 24 घंटा राज्य में अनेक स्थान में हल्का मध्यम धरणर वर्षा रेकर्ड होगा सहित 5टी स्थान में प्रबल वर्षा रेकर्ड कर सर्वाधिक वर्षा रेकर्ड कर जिले में जयपुर में 120.2 मिलीमीटर ता सहित देखा आज पर्यंत 1 जून टू आज पर्यंत जो वर्षा रेकर्ड कर टोटाल वर्षा रेकर्ड कर राज्य में पूरा राज्य में 874.9 मिलीमीटर एवं भी नॉर्मल रू 12% कम रही आज जो डिप्रेशनल पोजिशन रही वेस्ट सेंटर एडजॉइनिंग नॉर्थ वेस्ट बे ऑफ बेंगल रही मोस्टली आमर 260 किलोमीटर साउथ साउथ ईस्ट ऑफ पारादीप रही जोटा कि मूव कर नियरली नॉर्थवर्ड टुवर्ड्स नॉर्थ ओडिशा वेस्ट बेंगल कोस्ट आउ इंटेंसिफाई करिबो फर्दर डीप डिप्रेशन रे आगामी 24 घंटा भितर परवर्ती 2 दिन भितर एटा मूव करिबो वेस्ट नॉर्थ वेस्टवर्ड आउ क्रॉस करिबो ओडिशा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली 5टी जिले में रेड वार्निंग जारी कर तेबे बंगोपसागर सृष्टि लघुचाप सदृश अपपात में परिणत हो उत्तर पश्चिम आड़ को अग्रसर होपाग विभाग सूचना अनुसार यह उत्तर पश्चिम दिग को गति कर ओडिशार पश्चिमबंग उपकूल को मुहाइब आसंता 16 घंटा मध्य यह गभीर अवपात में परिणत हो संभावना रही यार तेबे यह पाणीपाग विभाग पक्षर कहली एवं बुधवार दिन वर्षार प्रभाव अधिक बढ़िबार अनुमान करसंता पुरी जगतसिंहपुर खोर्धा कटक एवं ढेंकानाल जिला को रेड वार्निंग जारी कर तेबे से 12टी जिला ऑरेंज वार्निंग और 13टी जिला येलो वार्निंग जारी कर 10 तारिख 3 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होता बेले सोनपुर बरगढ़ अनुगुल बौद्ध केन्दुझर एवं देवगढ़ आदि रही आपण मैंने अलर्ट रुहतु तेबे आपण मैंने क्यों जिले आम वीडियो को देखुं आपण अंचल में वर्षार परिमाण क्यों रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु तेबे यह आज मुख्य खबर जब वीडियो आपको भल लगी है वीडियो को लाइक करूँ सांगसाथी मान सहित वीडियो को अधिक अधिक मात्रा शेयर करूँ जदि आम चैनल आप नुआंते प्रथम थर पर चैनल आप वीडियो देखुं चैनल टी को सब्सक्राइब कर पाखर थे बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखते जहाँफल न्यूज लाटेस्ट वीडियो सर्वप्रथम आम चैनल आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट मिलन ओडिशा।